असलम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे खैरियत से होंगे आज मैं आप लोगों को एक न्यू रेसिपी सिखाऊंगी आज मैं आप लोगों को सब तो रही एक नए अंदाज़ में बनाना सिखाऊंगी स्टेप बाय स्टेप रेसिपी देखते जाना है और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है सबसे पहले मैंने कढ़ाई में ऑयल ले लिया इसमें मैंने प्याज डाल दी दो आदत मैंने प्याज दे दिया और इनको ऐसे काट दिया रफली सा प्याज़ को थोड़ा सा सॉफ्ट कर देंगे माशाल्लाह आप लोग देख रहे होंगे प्याज हमारे सॉफ्ट होने लग गए हैं इसमें आधा चम्मच आप लोगों ने ज़ीरा ऐड कर देना है ठीक है इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग और खुशबूदार हमारी ये सब तुर तैयार होगी ठीक है ये तमाम चीज़ें आप लोगों ने डालने के बाद जैसे ही आप लोगों को जीरे की अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तो आप लोगों ने इसमें ऐड कर देने हैं टमाटर इनको भी मैंने रफली सा काट दिए है ऐसे आप लोगों ने इसको काट देना है और अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है थोड़ा सा इसको सॉफ्ट कर देंगे उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करेंगे टमाटर हमारे थोड़े से सॉफ्ट होने लग गए हैं अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट ठीक है आप लोगों ने इसमें डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है इसके अलावा इसमें आप लोगों ने ऐड कर देना है हरी मिर्चों का पेस्ट ये भी आप लोगों ने तकरीबन एक चम्मच भरकर ऐड करना है इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करें खुशबू आने तक इसको पकाते हैं अदरक लहसुन की खुशबू आने लग गई है अब हम इसमें थोड़ी सी बॉयल की हुई चिकन ऐड कर देंगे इससे इसके टेस्ट में इजाफा होगा तो थोड़े से आप लोगों ने बॉइल की हुई चिकन भी इसमें ऐड कर देनी है और अच्छे तरीके से इसकी मिक्सिंग कर देनी है मिक्सिंग बहुत अच्छी किया करें मैं आप लोगों को हमेशा से कहती हूँ क्योंकि मिक्सिंग पे डिपेंड करता है आप लोगों की रेसिपी कैसी तैयार होगी तो बहुत ही अमेजिंग तरीके से मिक्सिंग करने के बाद फिर आप लोगों ने इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करने हैं लाल मिर्चों का पाउडर हसबेजाई का नमक हल्दी पाउडर धनिया पाउडर चिकन पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ये तमाम पाउडर मसाले आप लोगों ने इसमें ऐड करने हैं इसके बाद थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें और मसालों को बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों ने भून लेने हैं बहुत ही अमेजिंग तरीके से मसालों को मैंने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से भूना है अब हम इसमें तुरई ऐड कर देंगे जिसकी कटिंग मैंने ऐसे कर ली ठीक है ये ऐसी सब्ज़ी है कि झटपट से तैयार होती है इसमें कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ज़्यादातर आप लोग इसको 10 से 15 मिनट लगाएंगे और ये आप लोगों की तैयार हो जाएगी इसके अलावा मैंने इसमें हरी मिर्चें भी ऐड कर दी चार अदद और इसको आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है और सिर्फ और सिर्फ दस मिनट के लिए आप लोगों ने इसको कवर करना है ठीक है सबसे पहले मैं आप लोग देख रहे होंगे कि मैं इसकी मिक्सिंग कर रही हूँ इस तरीके से आप लोगों ने इसकी मिक्सिंग करनी है मिक्सिंग पे ज़्यादा जोर देती हूँ ताकि बहुत ही अमेजिंग आप लोगों की रेसिपी तैयार हो मिक्सिंग करने के बाद फिर आप लोगों ने इसको 10 मिनट के लिए कवर कर देना है और पकने देना है 10 मिनट के बाद माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे तो रही हमारी तकरीबन गल चुकी है और देखें इसने खुद अपना पानी छोड़ दिया है इस इसमें मैंने ज़रा सा भी पानी नहीं ऐड किया अब मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर इसके अलावा हरा धनिया डाल दिया पाँच मिनट के लिए इसको कवर कर दिया और माशाल्लाह आप लोग इसकी लुक देखें कितनी अमेजिंग इसकी लुक है और बहुत ही स्पेशल तरीके से हमारी ये रेसिपी तैयार हुई है अब मैं इसको निकाल लेती हूँ फाइनल लुक आ चुकी है हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है एक अलग अंदाज़ से आप लोगों ने इस रेसिपी को जरूर ट्राई करना है और मुझे अपना फीडबैक जरूर देने हैं अगर रेसिपी पसंद आए लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें कल न्यू रेसिपी के साथ हाजिर होंगी अल्लाह